सोच कर देखिए, -55 डिग्री सेल्सियस में आखिर कौन रह सकता है। हमारे इंडिया में जब भी ठंडी का मौसम आता है 17 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में तो हमारा बुरा हाल हो जाता है। तो सोच कर देखिए -55 डिग्री सेल्सियस में ये कितना इम्पॉसिबल है, यानी कि कोई भी नॉर्मल जीव वहाँ पे जीवित नहीं रह सकता। लेकिन वहाँ पे रहने वाले जीव दोस्तों फिर भी कुछ ऑर्गेनिज्म हैं जो कि इन एक्सट्रीम कंडीशन में भी सर्वाइव करते हैं, जैसे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इसमें दोस्तों एक्सट्रीमोफाइल आ जाते हैं जो कि कोल्ड लविंग बैक्टीरिया है। ये हमेशा ठंडे में ही रहते हैं, जो कि दोस्तों आइस के अंदर सर्वाइव करते हैं। पेंगुइन हो गए जो कि मेनली अंटार्कटिका में ही दिखने को मिलते हैं। दोस्तों इनका फैट लेयर जो होता है और फीदर्स उन्हें इंसुलेट करता है। पोलर बियर दोस्तों ये ज्यादातर आर्कटिक रीजन में ही मिलते हैं। इनकी दोस्तों थिक फर प्लस फैट लेयर इन्हें बचाती है। ये दोस्तों सफेद कलर के भालू होते हैं जिनको आपने कभी किताबों में देखा होगा, जिसे हम पोलर बियर के नाम से जानते हैं। दोस्तों इन सब का सिर्फ एक ही सीक्रेट है, एडेप्टेशन, यानी कि बॉडी का टेम्परेचर नेचर के हिसाब से बदलना।